नमस्कार दोस्तों, आपका आयुर्वेदिक ज्ञान यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज के इस वीडियो में नेचर श्योर कलौंजी ब्लैक सीड टैबलेट का रिव्यू करेंगे। इसके क्या क्या बेनिफिट्स है, कौन कौन लोग इसका सेवन कर सकते हैं, इसका सेवन कैसे करना है, इन सब की अधिक जानकारी आपको ayurvedicgyan.in वेबसाइट पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है। कलौंजी का उपयोग भारत में सबसे ज़्यादा किया जाता है क्योंकि कलौंजी में मौजूद घटक शरीर की समस्या को दूर करने के लिए उपयुक्त होता है और कई सारी बीमारियों में इसके उपयोग से फ़ायदा मिलता है। ज़्यादातर बालों की समस्या में इसके उपयोग से फ़ायदा मिलता है। कलौंजी में आयरन, सोडियम, कैल्शियम, पोटेशियम और फाइबर जैसे बहुत सारे मिनरल्स और न्यूट्रिएंट कलौंजी में पाए जाते हैं, जो शरीर के लिए अति आवश्यक होते हैं। इसके साथ साथ इसमें अमीनो एसिड और प्रोटीन पाया जाता है, जो प्रोटीन की कमी को दूर करने में मदद करता है। इसीलिए आयुर्वेद में कई सारी दवाइयों में इसका उपयोग किया जाता है। इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, आइए देखते हैं। कलौंजी के नियमित सेवन से यह इम्यूनिटी सिस्टम यानी रोग प्रतिकारक शक्ति को बढ़ाता है। इसके साथ साथ स्टेमिना और एनर्जी को बूस्ट करने का काम करता है। इसके नियमित सेवन से ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद करता है और दिल के कार्य प्रणाली को सुधारता है तथा दिल को मजबूत बनाता है और उसे ताकत प्रदान करता है। इसके नियमित सेवन से यह शुगर को नियंत्रित करता है। इसके साथ साथ हड्डियाँ तथा जॉइंट को मजबूत बनाने में मदद करता है, दिमाग की शक्ति बढ़ाता है और डाइजेशन सिस्टम को मजबूत बनाने का काम करता है। पेट संबंधित समस्या जैसे गैस बनना, एसिडिटी, पेट साफ ना होना जैसी समस्या में इसके उपयोग से फ़ायदा मिलता है। अनिद्रा की समस्या में यानी नींद न आना जैसी समस्या में इसके उपयोग से फ़ायदा मिलता है। इसमें कई तरह के विटामिन्स, मिनरल्स और प्रोटीन पाए जाते हैं, जो शरीर की हर तरह की समस्या में इसके उपयोग से फ़ायदा मिलता है। कमजोरी, थकावट, नींद न आना, भूख न लगना, एसिडिटी, अपचन तथा अन्य रोगों में इसके उपयोग से फ़ायदा मिलता है। बालों की समस्या में इसके नियमित उपयोग से फ़ायदा मिलता है। बालों को जड़ से मजबूत बनाता है तथा उसका पकना, बालों का झड़ना जैसे अन्य बालों संबंधित समस्या में इसके उपयोग से फ़ायदा मिलता है। कलौंजी टैबलेट का सेवन कैसे करना है, आइए देखते हैं। 18 से अधिक उम्र के लोग इस औषधि का सेवन कर सकते हैं। इसका सेवन महिला और पुरुष दोनों भी कर सकते हैं। 1 से 2 टैबलेट दिन में 2 बार खाने के बाद पानी के साथ इसका सेवन करें। इसके क्या क्या नुकसान हैं, आइए देखते हैं। वैसे तो कलौंजी टैबलेट के कोई भी नुकसान नहीं है, परंतु इसका सेवन करते समय आप कुछ बातों का ध्यान रखें। जैसे गर्भवती महिलाएं या स्तनपान करने वाली महिलाएं इस औषधि का सेवन ना करें। इस औषधि को बच्चों की पहुंच से दूर रखें। ज़रूरत से ज़्यादा अधिक मात्रा में इसका सेवन ना करें, क्योंकि यह आपको नुकसान पहुंचा सकता है। इसकी कीमत कितनी है, आइए देखते हैं। नेचर श्योर कलौंजी टैबलेट की कीमत 395 रुपये है, जिसमें आपको 90 टैबलेट मिलती है। आप इसे ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं, जिसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है। फ्रेंड्स, आपको यह वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू गाइज।